हेलो फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हैं रेडमी नोट 10 प्रो है। मॉडल भी दिखा देता हूँ। नोट 10 प्रो, इसमें रिंगर नहीं, मतलब कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। ना बात करते हैं तो ना म्यूजिक, कुछ भी नहीं। टोटल साउंड इसका बंद है। फ़ोन अभी पैक है, खुला नहीं है। देखते हैं क्या दिक्कत है, कहाँ से है। फ़ोन ओपन कर लिए हैं, फ़ोन में काम नहीं किया गया है। बोर्ड फ्रेश है, आप सब देख सकते हैं। बोर्ड फ्रेश है, काम नहीं किया गया है। आपको दिखा देता हूँ कि सीपीयू के साइड का भी पतरा नहीं कटा हुआ है। देखिए फ्रेश है, इसमें काम नहीं किया गया है। तो ये केस आता है हीट मारे हमारे नोट 10 में या नोट 10 प्रो में। अक्सर सीपीयू से ड्राई सोल्ड हो जाता है, इसलिए तो इसको रिवॉल्व करके ही फिक्स करें। वैसे हीट मारने से नहीं चलेगा, क्योंकि ही ब्लैक पेस्टेड रहता है। हीट मारने से 1-2 दिन चल सकता है, तो उससे आपका कस्टमर ही ख़राब होगा। तो ऐसा काम ना करें। तो देखिए सीपीयू निकाल लिए हैं, बोर्ड को क्लीन कर लेंगे। पहले पीपीडी अप्लाई कर लेंगे, ताकि जो भी बॉल है सब लो मेल्ट में कन्वर्ट हो जाए। देखिए उसके बाद रोजिन लगा के और डिसोल्डर से क्लीन कर देंगे। क्योंकि ब्लैक पेस्ट रहता है तो बहुत हल्के हाथों से करना है, ताकि सिर्फ ब्लैक पेस्ट ही और थोड़ा थोड़ा इसका डिसोल्डर जो है सोल्डरिंग वो भी जाए। उसके बाद एक बार लिक्विड से क्लीन करके फिर से डिसोल्डर से क्लीन करेंगे। तो पहले ग्लू कट कर लेते हैं सीपीयू के जो बाहर साइड में है, ताकि सीपीयू फिक्स करते समय कोई दिक्कत ना आए। देखिए हल्के हाथों से करना है, ताकि कोई भी प्रिंट डैमेज ना हो। उसके बाद डिसोल्डर से रोजिन में डिप करके उसके बाद क्लीन करेंगे, ताकि 0-0 हो जाए, अपना काम फिक्स हो जाए एक बार में। देखिए बहुत हल्के हाथों से और थोड़ा समय लेके काम करें, जल्दबाजी में ना रहें। क्योंकि इसका बोर्ड भी बहुत हल्का रहता है, तो ज़्यादा टेम्परेचर पे इसको उठाएं भी ना। 350 पे उठ जाएगा आसानी से, और उतने ही टेम्परेचर पे लगता भी है। तो लगाते समय 340-330 रखेंगे तो भी लग जाएगा, क्योंकि जो पीपीडी आप अप्लाई करेंगे 183 या 199 जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर 183 चलता है, तो 300 पे ही लग जाएगा। लेकिन निकालते समय 350 तक, उससे ज़्यादा ना जाए, नहीं तो बोर्ड फूल जाएगा। देखिए सीपीयू भी क्लीन हो गया है, इसको रिवॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद फिक्स करते हैं। वीडियो में बने रहें। देखिए सीपीयू रिवॉल्व हो गया है, अब इसको फिक्स कर लेते हैं। तो थोड़ा सा बोर्ड पे भी पेस्ट लगा लेंगे, उसके बाद हीट करेंगे। तो जब तक सीपीयू के नीचे से पेस्ट निकलने ना लगे, जब तक आपको सीपीयू को टच नहीं करना है। उसके बाद थोड़ा सा मूव करके देख लेना है। अगर थोड़ा सा मूव हो गया तो समझे फिक्स हो गया सीपीयू। उसके बाद देखिए थोड़ा टाइम ठंडा करके बोर्ड को फिक्स करते हैं। देखिए ऑन हो गया और सेकंड लोगो पे भी चला गया है। ऑन करते हैं पूरा और देखते हैं हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। देखिए हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। देखिए स्पीकर बज रहा है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है।
ऐसे ऐसे वीडियो और टिप्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो मिलती रहे। और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।